नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। मैं मणिभूषण कुमार और आप देख रहे हैं टेक्निकल ज्ञान YouTube चैनल। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे पास EMI का 20,000 mAh का पावर बैंक, जिसको हम आज कर रहे हैं अनबॉक्सिंग। जो फ्लिपकार्ट का सेल था उसमें मैंने इसको परचेज किया है, जिसको मेरा प्राइस पर आप देख सकते हैं 1199 रुपया। तो फ्रेंड्स, ये मुझे 1200 का पड़ा सेल से। तो फ्रेंड्स, ये है EMI का 20,000 का पावर बैंक। तो फ्रेंड्स, इसको हम कट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, देख सकते हैं EMI पावर बैंक 2i 20,000 mAh 3.6 एम्पियर फास्ट चार्जिंग। सो फ्रेंड्स, इसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। सो फ्रेंड, हम इसको कर लेते हैं कट करने के बाद इसमें से हमको एक बॉक्स निकलता है। सो फ्रेंड्स, बॉक्स के अंदर में ये पावर बैंक है। तो इसको हम फाड़ के हटाते हैं। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं ये EMI का ब्रांडिंग के साथ एकदम लाइटिंग चमचमाते ब्लैक कलर का। इसमें आपको 2 पोर्ट दिया गया हुआ है और एक इस पावर बैंक को चार्ज करने के लिए। इधर आपको फिर 20,000 mAh लिखा हुआ है। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये देखने में काफ़ी लाजवाब लग रहा है। सो फ्रेंड्स, इसके अंदर से हम इसके डाटा केबल निकाल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, डाटा केबल ये आप देख सकते हैं बहुत ही छोटा सा है। सो फ्रेंड्स, इसी से आप अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इससे हम आपको मोबाइल चार्ज करके दिखाते हैं। सो फ्रेंड्स, उसमें लगाते देखिए मोबाइल में लगाते ही देखिए फ्रेंड्स ये चार्ज लेने लगा। तो फ्रेंड्स, हम इसका आज इनबॉक्सिंग करके दिखाया आप लोगों को, और इसके आने वाली वीडियो में आपको इसका रिव्यू करके दिखाएंगे कि कितनी बार मोबाइल को चार्ज कर सकता है। तो फ्रेंड्स,